गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू स्टडी फ्रॉम होम, अ प्रोग्राम इनिशिएटेड बाय खानामगर पब्लिक स्कूल वृंदावन। इन दिस प्रोग्राम वी प्रोवाइड यू वर्चुअल क्लासेस डायरेक्टली फ्रॉम आवर होम। दिस वीडियो इज फॉर 12th स्टैंडर्ड बिजनेस स्टडीज एंड द चैप्टर दैट वी आर करंटली डिस्कसिंग इज द प्लानिंग। इन द चैप्टर प्लानिंग वी हैव कंप्लीटेड द चैप्टर एंड करंटली वी आर इन द स्टेज ऑफ डिस्कसिंग द प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ठीक है, as you can see I am having this question written on the board and this question contains a weightage of 4 marks in the examination। ye question aapse pucha gaya tha 4 marks mein, kab pucha gaya tha? CBSE 2018। theek hai, aur jo set ye tha aapka 66 1 2 3 teeno set mein ye question available tha। theek hai, to ye case study hai on the planning and every time when I solve any case study in front of you guys, I repeat one more thing and I would like to repeat that thing again, that for to solve case study you guys must work on your communication skills, because case studies are like a hunch bunch of informations and you need to make list of information in your mind first. If there would be too much information that you guys would not be able to manage in your mind, within your mind, then it's not possible for you to solve the case studies. And how you will be able to analyze all those information? It would be much better if you are having a very good communication skill. And agar communication skill thoda sa weak hai to kya karein? Communication skill strong hai ya weak hai, that doesn't matter. At least you should go through case study from beginning to end thoroughly at least twice, then only we would be able to recognize all the highlighted statements and all the things those are to be asked in the case studies. As we guys already know that CBSE is currently increasing the weightage of case study in the examinations, because we want you to learn practical aspects of the theories, not the theories. हम ये चाहते हैं कि आप थ्योरीज का प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जो है वो सीखें, ना कि आप थ्योरी को सीखें। इट्स क्वाइट इजी टू राइट अ स्टेटमेंट, बट इट इज नॉट दैट इजी टू इंप्लीमेंट दैट स्टेटमेंट। तो इन दिस केस स्टडी वी आर गोइंग टू सॉल्व इट। दिस केस स्टडी वाज आस्क्ड इन 2018 फॉर द 4 मार्क्स, सो लेट्स सी हाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व इट। आई विल स्टार्ट रीडिंग इट। In 2015, Naveen left his luxurious life in Mumbai, where he worked as a manager for Bluebird Limited. He shifted to Begumpur, Chhattisgarh to fulfill his grandmother's dream of converting their 25-acre ancestral land to fertile farm. For this, he set out specific goals along with activities to achieve goal. यहाँ पे कुछ goal की बातें की गई हैं, तो let us underline it with a blue marker. ठीक है, यहाँ पे गोल की बात है, आगे देखते हैं। एवरी एक्टिविटी वॉज अ चैलेंज सिंस ही वॉज क्लूलेस अबाउट फार्मिंग। ही लर्न्ड एवरी एक्टिविटी फ्रॉम फिलिंग द लैंड टू सोइंग द सीड्स टू एड फार्मर्स। ही लॉन्च्ड हिज ओन कंपनी इनोवेटिव एग्रीकल्चर सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड। अब कहानी एक नवीन की, जो 2015 में अपनी लग्जरियस लाइफ को छोड़ के अपने गांव बेगमपुर छत्तीसगढ़ आया। क्यों? बिकॉज उसकी ग्रैंड मदर का ड्रीम था कि उनकी जो 25 एकर्स की लैंड है उनके गांव में, वो खाली पड़ी थी उसके एक फर्टाइल फार्म बनाने के लिए। वो गांव में आया तो उसके पास कुछ गोल्स थे, ठीक है, उसने प्लान किया इस चीज के लिए। एंड वॉट हैपन आफ्टर दैट ही वॉजंट हैविंग एनी आइडिया हाउ टू डू फार्मिंग, सो ही गॉट ट्रेन्ड बाय द फार्मर्स एंड आफ्टर दैट फॉर टू हेल्प फार्मर्स He opened his own company, Innovative Agriculture Solutions Private Limited. उसने अपनी एक खुद की कंपनी भी खोली। कंपनी का क्या नाम था? Innovative Agriculture Private Limited. ठीक है? अब ये कंपनी क्या करती थी? ये कंपनी को Innovative Agriculture के मेथड बताती थी। ठीक, आगे देखते हैं। It was difficult initially as no one trusted an urban youth telling farmers about farming. But when everything was discussed in detail, the farmers took interest. यानी कि पहले कोई फार्मर उस चीज में इंटरेस्टेड नहीं था, लेकिन जब फार्मर्स को चीज के बारे में बताया गया तो yes, they took very keen interest in that. He wanted to ensure that the future events meet effectively. देखो फ्यूचर इवेंट के बारे में बात की गई है। फ्यूचर इवेंट मीट इफेक्टिवली द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी। Through sales forecasting, he prepared an annual plan
for production and sales. He also found that the farmers grew only paddy, which was an activity of 3 to 4 months, and the land remained idle for rest 8 months. अब जब उसने इस चीज को देखने लगा, गांव में खेती के बारे में काम करना शुरू किया, तो उसने उसके रिगार्डिंग भी प्लान किया, ठीक है, और उसने इस चीज के लिए फ्यूचर प्लानिंग भी की. उसने ये देखा कि गांव में जो फार्मर्स थे वो केवल केवल पैडी ग्रो करते थे, एंड वो केवल 3 to 4 months का काम था. रेस्ट 8 to 9 months के लिए उनका जो फार्म था वो खाली पड़ा रहता था, यानी कि वेस्ट लैंड हो जाती थी वो फॉर लाइक रेस्ट 8 to 9 months, ठीक है. इसके बाद क्या हुआ, he not only identified but evaluated various alternative through which the farm could be utilized for remaining months of the year. उसने उन factors के बारे में भी सोचा, उन alternatives के बारे में भी सोचा, जिससे farm को पूरे साल के लिए fertile बनाया जा सके and farm कुछ ना कुछ production करता रहे, ठीक है. Through correct foresight and logical and systematic thinking based on analyzation of facts, all alternatives were examined and evaluated. He presented a plan to farmers where after harvesting paddy veggies could be grown. यानी उसने एक ऐसा प्लान बनाया बहुत सारे सोच के बाद कि पैड़ी के बाद जो है वो सब्जियां भी उगाई जा सके, और क्या हुआ, और उनका जो फार्म है वो यूज किया जा सके. क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है, इन अबव केस हाईलाइट द फीचर ऑफ वन ऑफ द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट. इतनी हमने बातें की है फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट यानी कि प्लानिंग, ठीक है. बाय कोटिंग लाइंस फ्रॉम द अबव आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन दोस फीचर्स. हमें लाइंस कोट करनी है, और लाइंस कोट करने के साथ साथ हमें वो फीचर्स भी लिखने हैं. देखिए क्वेश्चन 4 मार्क्स का है, तो इसमें क्या है, इसमें 2 क्वेश्चंस हैं. आप जरा देखेंगे, पहला जो क्वेश्चन है फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट, यानी कि ये पूरा केस किस मैनेजमेंट फंक्शन के बारे में बात कर रहा है. तो पहले क्वेश्चन का आंसर तो आप देंगे प्लानिंग. उसके बाद कोटिंग द लाइंस फ्रॉम द अबव आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन दीज फीचर्स, ठीक है. 1 मार्क का ये हो गया. उसके बाद ऊपर से आप उठा के 3 फीचर्स डाल देंगे जो जिन लाइन्स में मिलना है. अब कौन कौन से फीचर्स होते हैं मैं एक बार बता दूं. देखिए मैंने ये लाइन अंडरलाइन करवाई थी गोल्स के लिए, तो फॉर दिस ही सेट आउट स्पेसिफिक गोल्स अलोंग विद द एक्टिविटीज फॉर टू अचीव गोल. यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बात की गई है, गोल्स के बारे में बात की गई है. एंड द वेरी फर्स्ट फीचर ऑफ प्लानिंग वॉज प्लानिंग हेल्प्स यू टू अचीव द गोल. प्लानिंग कंट्रीब्यूट्स इन अचीविंग द गोल. तो पहला जो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, कंट्रीब्यूशन इन ऑब्जेक्टिव, कंट्रीब्यूशन ऑफ प्लानिंग इन ऑब्जेक्टिव. पहला तो हमारा यह आ गया, और यहाँ से पूरी की पूरी लाइन उठा करके ऐसे कैसा रख देंगे, ये हमारा पहला आंसर हो गया, ठीक है. इसके बाद सॉरी, उसके बाद देखिए क्या है, एवरी एक्टिविटी वॉज अ चैलेंज सिंस ही वॉज क्यूरियस अबाउट फार्मिंग. ही लर्न एवरी एक्टिविटी फ्रॉम फिलिंग द लैंड टू सोइंग द सीड्स टू एड फार्मर्स. ही लॉन्च हिज ओन कंपनी इनोवेटिव एग्रीकल्चर सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड. इट वॉज डिफिकल्ट इनिशियली as no one trusted an urban youth telling farmers about farming, but everything was discussed in detail with the farmers took interest. He wanted to ensure that the future events meet effectively the best interest of the company. तो यहाँ पे एक और जो point major जो discuss किया गया है वो ये है कि planning जो है, planning helps you to take futuristic decision. फ्यूचरिस्टिक डिसीजन, जो फीचर पूछे गए हैं ना, सेकंड फीचर हमारा इस लाइन में मिल रहा है, इस पूरी लाइन को कोट कर देंगे. क्यों? बिकॉज यहाँ पे कंपनी के फ्यूचर के बारे में बात की गई है. बिकॉज कंपनी का जो फॉर्म है वो कौन सी है, वो है हमारी इनोवेटिव एग्रीकल्चर सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, एंड इसके फ्यूचर के बारे में बात की गई है, और इसके एग्जिस्टेंस कैसे हुआ इस ऑब्जेक्टिव से, ठीक है. और इसके बाद ये है उसका फ्यूचरिस्टिक आइडिया. और एक और फ्यूचरिस्टिक आइडिया हो सकता है, थ्रू सेल्स फोरकास्टिंग ही prepared an annual plan for production and sales. He also founded the production and sales. That's it. ये भी आपका futuristic decision में आता है. यानी ये दोनों sentence आप futuristic decision में लिख सकते हैं. ठीक है? इसके बाद देखते हैं. He also found that the farmers grew only paddy, which was an activity of 3 to 4 months, and the land remained idle for rest of the months. He not only identified
but evaluated various alternative method through which the farm could be utilized for remaining months of the year. देखिए प्लानिंग की ऑब्जेक्टिव सेट किया, सिचुएशन डिसीजन थे, तो इन सब ने उसको डिसीजन मेकिंग में बहुत ज्यादा हेल्प की. यानी कि फॉर्म जिस तरह से फार्म जो था वो किस जिस तरह से थ्री टू फोर मंथ्स के लिए खाली पड़ा रहता था, उस प्लानिंग की हेल्प से वो थ्री टू फोर मंथ्स में कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव एक्टिविटी कर पाएंगे उस फार्म में. तो यहाँ पे जो पॉइंट आएगा वो आएगा क्या, प्लानिंग हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग. ये जो लाइन है अगर नहीं दिख रहा हो बोर्ड पे तो जस्ट मेरे वॉइस को सुनिएगा, प्लानिंग हेल्प्स इन डिसीजन मेकिंग. क्योंकि प्लानिंग मींस आप अपने पास्ट को प्रेजेंट में लेके जाना चाहते हैं. प्लानिंग ब्रिजेस द गैप बिटवीन द पास्ट एंड प्रेजेंट. ठीक है, इज दैट क्लियर? तो यहां पे हमारा तीन हो गए हैं, लेकिन हम आगे और भी देख सकते हैं. थ्रू करेक्ट फोरसाइट एंड लॉजिकल एंड सिस्टमैटिक थिंकिंग बेस्ड ऑन एनालाइजेशन ऑफ फैक्ट्स. देखिए यहां पे आ गया लॉजिकल सिस्टमैटिक थिंकिंग बेस्ड ऑन एनालाइजेशन ऑफ फैक्ट्स. ये आपकी क्या हो गई, ये हो गई आपकी मेंटल एक्सरसाइज. बिकॉज प्लानिंग जो है वो बहुत सारे वर्क का कंप्राइजेस होता है, बहुत सारी चीजों को मिलके प्लानिंग बनती है. और तब जाके एक फॉर्म में वो प्लानिंग या मैनर का वो प्लानिंग दिखाई देती है. तो हमने क्या किया, मैंने यहाँ पे चार फीचर्स निकाले, कंट्रीब्यूशन इन ऑब्जेक्टिव. यहाँ से मैंने निकाला फ्यूचरिस्टिक डिसीजन मेकिंग, दो लाइंस थी यहाँ पे फ्यूचरिस्टिक डिसीजन की. उसके बाद डिसीजन मेकिंग एंड मेंटल एक्सरसाइज. आप इन पांच में से कोई भी तीन फीचर्स को यहाँ पे लिख सकते हैं. एक्चुअली बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आपकी बुक में जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ प्रीवियस ईयर वाले, एंड बोर्ड पे सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है बिकॉज मुझे एक एक क्वेश्चन लिखना पड़ता है. सो क्या करते हैं, इसके बाद मैं आपको इस चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देता हूँ इन द फॉर्म ऑफ स्लाइड्स. ठीक है, तो चलिए स्टूडेंट्स अब चलते हैं अपनी स्लाइड्स पर. तो हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर स्लाइड्स वीडियो. इन द प्रीवियस on the board we studied about a case study that was the part of CBSE in the year 2018. In that case study we studied about the features of planning. So ek bar sare questions ko discuss kar lete hain jo hamari book mein given hai, all those previous questions which have been part of CBSE board examinations in previous 5 years. theek hai, to सबसे पहले देखते हैं वन मार्क क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है. वन मार्क क्वेश्चन का मतलब मैं आपको बता दूं, वन मार्क क्वेश्चन मीन्स योर आंसर मस्ट बी वन और टू लाइंस. ठीक है, 20, 25, 30 वर्ड्स में आपको अपना आंसर फिनिश करना होता है. अब जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है गिविंग द मीनिंग ऑफ पॉलिसी, जस्ट डायरेक्ट लिख दीजिए व्हाट एग्जैक्टली अ पॉलिसी इज. पॉलिसी क्या होता है, पॉलिसी कैन बी आई डिफाइंड एज द ऑर्गेनाइजेशन जनरल रिस्पॉन्स टू अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम. दैट्स इट, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की जो रिस्पॉन्स होते हैं किसी भी जनरल प्रॉब्लम के लिए उनको हम पॉलिसीज बोलते हैं. गिव द मीनिंग ऑफ ऑब्जेक्टिव एज टाइप ऑफ द प्लान. जब भी प्लान करते हैं पहले ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते हैं. तो इस तरह के वन मार्क क्वेश्चन है. एंड क्वेश्चन नंबर 5 मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है आप लोगों से, सॉरी क्वेश्चन नंबर 6 एज द केस स्टडी. ठीक है, अगेन ये आपके चल रहे हैं आपके क्या वन मार्क, आपके वन मार्क क्वेश्चंस. ठीक है, एंड इसमें मैं क्वेश्चन नंबर 9 एंड क्वेश्चन नंबर 12 मैं डिस्कस कर चुका हूँ आप लोगों से ऑलरेडी. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं. 13 क्या है आपका, हाउ आर पॉलिसीज एंड प्रोसीजर इंटेलिंग. देखिए मैं आपको बता दूं जो क्वेश्चन नंबर 13 है ये कुछ डिफरेंट है. इससे पहले सभी क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा गया था डिफरेंशिएट बिटवीन सिंगल यूज प्लान स्टैंडिंग प्लान. 8th में प्लानिंग प्रेमिसेस के बारे में, 9th में डिस्कस कर चुका हूँ. तो इसमें कुछ डिफरेंट पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 13 में, हाउ आर पॉलिसीज एंड प्रोसीजर इंटरलिंक्ड. पॉलिसीज एंड प्रोसीजर जो है वो इंटरलिंक्ड कैसे होते हैं मैं आपको बता दूं. देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता होना जरूरी है व्हाट एग्जैक्टली पॉलिसीज आर. पॉलिसीज आर द जनरल रिस्पॉन्स टू अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम बाय एन ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, एंड प्रोसीजर क्या होते हैं, प्रोसीजर आर रिक्वायर्ड स्टेप एस्टेब्लिश इन एडवांस टू हैंडल फ्यूचर कंडीशन. देखिए पॉलिसीज एंड प्रोसीजर इंटरलिंक इस तरह से हैं कि कई बार कई सारे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसीज के फॉर्मुलेशन के लिए प्रोसीजर की ज़रूरत पड़ती है. ठीक है, अब सपोज कीजिए इसका एग्जांपल हम इस तरह से ले सकते हैं कि कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो
जैसे कि रेलवे का मैंने एग्जाम्पल दिया था, रेलवे की पॉलिसी क्या है, रेलवे की पॉलिसी ये है कि जो उनके लोकोमोटिव ड्राइवर्स हैं उनको क्या है, उनको ड्रंक नहीं होना चाहिए, उनको स्मोक नहीं होना चाहिए। तो इस पॉलिसी फॉर्मेशन के लिए एक पूरा प्रोसीजर फॉलो होता है, ठीक है, कि फ्यूचर में कोई रेल एक्सीडेंट की कंडीशन नहीं हो, इस वजह से पॉलिसी बना ली। अब पॉलिसी बनाने के लिए, उस पॉलिसी के फॉर्मुलेशन के लिए हमें एक पर्टिकुलर प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। जैसे कि ड्राइवर आएगा तो उसका ब्रेथ एनालाइजर टेस्ट होगा, उसकी ब्लड रिपोर्ट टेस्ट होगी, उसका विजन टेस्ट किया जाएगा, उसकी मेंटल हेल्थ का चेकअप लिया जाएगा। इन सारे चेकअप्स के बाद उसको आगे लोकोमोटिव ड्राइविंग के लिए भेजा जाएगा। तो पॉलिसीज एंड प्रोसीजर आर इंटरलिंक्ड, बिकॉज समटाइम फॉर्मुलेशन ऑफ द पॉलिसी डिपेंड्स अपॉन द प्रोसीजर्स, दीज आर टू बी फॉलोड फॉर द फॉर्मुलेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर पॉलिसी। ठीक है, एंड और में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, व्हाट इज मेंट बाय डेवलपिंग प्रेमिसेस इन द प्रोसेस ऑफ प्लानिंग। डेवलपिंग प्रेमिसेस मीन्स डेवलपिंग द एनवायरमेंट द इन विच द फ्यूचरिस्टिक डिसीजन विल हैव टू फ्यूचरिस्टिक अजम्पशन विल हैव टू बी मेड ड्यू टू द प्लान दैट यू हैव मेड। आपने जो प्लान बनाया है उसके जो फ्यूचरिस्टिक अजम्पशन आपको मेक करने पड़ेंगे, दैट इज द मीनिंग ऑफ प्रोसेस ऑफ प्लानिंग। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 14 पे। क्वेश्चन नंबर 14 पढ़ेंगे, ऑल बिजनेस फर्म्स वुड लाइक टू इंक्रीज देयर सेल्स एंड अर्न प्रॉफिट्स टू बी सक्सेसफुल। ऑल मैनेजर्स ड्रीम ऑफ दिस। टू टर्न देयर ड्रीम इन टू रियलिटी मैनेजर्स नीड टू वर्क हार्ड इन थिंकिंग अबाउट द फ्यूचर इन मेकिंग बिजनेस प्रोडक्शन एंड अचीविंग टारगेट्स। द अबव लाइन डिस्क्राइब वन ऑफ द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट, आइडेंटिफाई एंड डिफाइन दिस फंक्शन। देखिए, डेफिनेटली आपकी जो हाईलाइटेड लाइन्स यहाँ पे होनी चाहिए फॉर टू अंडरस्टैंड वॉट काइंड ऑफ फंक्शन वी आर टॉकिंग अबाउट। ठीक है, द ऑल बिजनेस फर्म वुड लाइक टू इंक्रीज देयर सेल्स एंड अर्न प्रॉफिट टू बी सक्सेसफुल। जो इतनी बात हो गई तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्टिव आ गया आपका, एंड ऑब्जेक्टिव क्या था, इंक्रीज देयर सेल्स एंड अर्न प्रॉफिट टू बी सक्सेसफुल। यानी कि आप देखिए, हम प्लानिंग को इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं कि आप पास से प्रेजेंट में जाना चाहते हैं या प्रेजेंट से फ्यूचर में जाना चाहते हैं। पास्ट में आपकी कंपनी जो लॉस था या पास की कंपनी पास्ट में जो प्रॉफिट रहा आपकी कंपनी का, उसे आप प्रेजेंट में अच्छा करना चाहते हैं, या प्रेजेंट में जो ऑलरेडी अच्छा है उसे आप और अच्छा करना चाहते हैं। हम किसी भी तरह से प्लानिंग को डिफाइन कर सकते हैं। अल्टीमेटली प्लानिंग क्या है, प्लानिंग एक ब्रिज है जिसके एक सिरे पर हम खड़े हैं और दूसरे सिरे पर जहां हम जाना चाहते हैं, दैट इज द प्लानिंग। ठीक है, एंड द वेरी फर्स्ट लाइन जो मैंने अंडरलाइन की है यहाँ पे, ये क्या है आपको ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्टिव शो करती है। अब हर मैनेजर का ड्रीम ये होता है, टू टर्न देयर ड्रीम्स इनटू रियलिटी मैनेजर्स नीड टू वर्क हार्ड इन थिंकिंग अबाउट द फ्यूचर। और ड्रीम को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए मैनेजर को फ्यूचर के बारे में सोचने की जरूरत है। यानी कि फ्यूचरिस्टिक एबिलिटी, फ्यूचरिस्टिक साइट, ये क्या है, ये फीचर हैं आपके, किसके फीचर ऑफ प्लानिंग के फीचर्स हैं ये। ठीक है, इन मेकिंग बिजनेस प्रेडिक्शन एंड अचीविंग टारगेट्स। तो यहाँ पे दो फीचर ऑफ प्लानिंग मैंने आपको बता दिए। ठीक है, तो डेफिनेटली ये यहाँ पे जिस फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट की बात की गई है वो फंक्शन कौन सा है, वो फंक्शन है आपका प्लानिंग। ठीक है, इज दैट क्लियर। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट 15 to 19 आर 3 marks क्वेश्चन। एंड 3 marks क्वेश्चन को जब हम अटेम्प्ट करते हैं तो हम ये चीज़ ध्यान रखते हैं कि मार्क लिमिट का ध्यान रखें। ठीक है, इनको आप 60 to 70 to 80 वर्ड्स में आप आराम से 3 mark क्वेश्चन को फिनिश कर सकते हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं 3 mark क्वेश्चन में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले 5 सालों में। डिफाइन प्लानिंग, एक्सप्लेन द फर्स्ट 2 steps इन द प्रोसेस ऑफ प्लानिंग। प्लानिंग क्या है, प्लानिंग बता देंगे। एंड उसके बाद प्रोसेस ऑफ प्लानिंग में पहला होता है ऑब्जेक्टिव सेटअप करना, अल्टरनेटिव्स के बारे में सोचना, ये आपके प्लानिंग के स्टेप्स हैं। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन आपका 3 marks में डिवाइड है, तो हर क्वेश्चन को जब भी आप सॉल्व करें तो आपको उसका मार्क्स डिवाइडेशन देखना है। ऐसा नहीं कि सबसे पहले आप क्या करें, प्लानिंग को आपने 10 लाइन का लिख दिया, उसके बाद आपने उसके स्टेप्स को एक्सप्लेन ही नहीं किया, तो वहाँ पे आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको फुल आउट ऑफ फुल मिल जाएगा। क्वेश्चन के 3 पार्ट्स हैं, आपको सबसे पहले प्लानिंग डिफाइन करना है, उसके बाद आपको जो भी 2 स्टेप ठीक लगे, ऑब्जेक्टिव एंड अल्टरनेटिव्स वाले स्टेप्स को
जो फर्स्ट टू स्टेप्स हैं उनको आप इलेबरेट कीजिए। तो वन मार्क्स प्लानिंग का, वन मार्क फर्स्ट स्टेप का एंड वन मार्क सेकेंड स्टेप का, इस तरह से आपको पूरा पूरे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, 16 पे जाते हैं स्टेट यानी थ्री फीचर्स ऑफ प्लानिंग। पूरे केसेस में मैंने कई बार इससे पहले भी मैंने आपको फीचर्स डिस्कस किए हैं। ठीक है, तो आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस दोज अगेन इन द सेम वीडियो। 17, एक्सप्लेन एनी थ्री पॉइंट्स ऑफ इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। यहाँ पे बात की गई है क्या, यहाँ पे बात की गई है प्लानिंग की इंपॉर्टेंस के बारे में। ठीक है, एंड मैंने जब चैप्टर शुरू किया था, आप बिगिनिंग के वीडियोज में जाके देख सकते हैं, मैंने वहाँ पे प्लानिंग के इंपॉर्टेंस को डिस्कस किया है। अब क्या क्या इंपॉर्टेंस प्लानिंग के हो सकते हैं, प्लानिंग के इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो प्लानिंग के इंपॉर्टेंस में सबसे पहला जो इंपॉर्टेंस आता है क्या, प्लानिंग प्रोवाइड्स डायरेक्शन। कि प्लानिंग जो है आपके बिजनेस को, आपके माइंड को, आपके इवन हर ऑर्गेनाइजेशन को प्लानिंग डायरेक्शन प्रोवाइड करने का काम करती है। उसके बाद प्लानिंग आपके अनसर्टेनिटीज के रिस्क को भी ख़त्म करती है, बिकॉज बहुत सारे पॉसिबिलिटी या नॉन पॉसिबिलिटीज होती हैं, एंड इफ़ यू प्लान वेल डेफिनेटली यू कैन प्रिवेंट योर सेल्फ फ्रॉम ऑल दोज पॉसिबिलिटीज विच कुड हार्म योर बिजनेस। ठीक है, इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे इम्पोर्टेंस के, क्या प्लानिंग रिड्यूसेस ओवरलैपिंग एंड वेस्टफुल एक्टिविटीज। देखिए, बिजनेस में बहुत सारी वेस्टफुल एक्टिविटीज़ भी हो जाती हैं जब प्लानिंग सही नहीं होती। अगर प्लानिंग सही है, आपका ओवरऑल प्लान सही है, ब्लूप्रिंट ठीक है, तो इस तरह की प्रॉब्लम बिजनेस में नहीं देखने मिलती हैं। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। 18 क्या है, 18 स्टेट्स द एक्सप्लेन एनी थ्री लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग। देखिए, लिमिटेशन की बात करूँ, सबसे पहले जो सबसे बड़ा जो लिमिटेशन यही है कि प्लानिंग लीड्स टू रिजिडिटी। प्लानिंग जो है रिजिडिटी बना देता है, प्लानिंग लीड्स टू रिजिडिटी यानी कि एडमेंट बना देता है प्लानिंग वर्क एनवायरनमेंट को। एंड इससे क्या होता है, पर्सनल स्किल बहुत ज़्यादा हार्म होते हैं मैनेजर्स के, और क्रिएटिविटी रिड्यूस हो जाती है। डायनेमिक एनवायरनमेंट में प्लानिंग वर्क नहीं कर सकती, और प्लानिंग कभी कभी प्रोफेशनल्स की वजह से बहुत महंगी भी हो जाती है। तो थ्री लिमिटेशंस मैंने जो डिस्कस की वो कौन कौन सी थी, रिजिडिटी, ह्यूज कॉस्ट एंड मे नॉट वर्क इन डायनेमिक एनवायरनमेंट। 19, हाउ प्लानिंग इज परवेसिव फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। देखिए, प्लान परवेसिव टर्म का मतलब होता है, वो होता है कि यूनिफॉर्म वैलिडिटी। प्लानिंग इज अ थिंग दैट डजंट ओनली अप्लाई इन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बट ऑल्सो अप्लाईज ऑन द लाइव एस्पेक्ट टू। प्लानिंग के क्राइटेरिया को हम केवल और केवल बिजनेस में ही लिमिट करके नहीं रख सकते। प्लानिंग इज समथिंग जो कि लाइफ के हर एस्पेक्ट पे काम करती है, चाहे वो हमारे करियर हो, चाहे हमारा घर हो, किचन हो, चाहे वो हमारा बिजनेस हो। दैट्स वाई प्लानिंग इज द परवेसिव फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। ठीक है, तो अब तक मैंने डिस्कस किए इस वीडियो में वन मार्क क्वेश्चन एंड थ्री मार्क क्वेश्चन। इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल बी डिस्कसिंग फोर मार्क क्वेश्चन एंड 5 to 6 मार्क्स क्वेश्चन। तो थैंक यू स्टूडेंट्स, हैव अ वेरी वंडरफुल डे।